चमन शहर और गिरदनवा में तेज़ बारिश। किला अब्दुल्ला तौबा चकजई में तेज़ हवा के साथ बारिश। कई इलाकों में बिजली के खंभे दीवारें गिरी, दरख्त उखड़ गए। शिमाल बालाई बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल। बालाई पहाड़ी इलाकों में तेज़ यालाबारी। कान मेहतज़ई के पहाड़ों पर मौसम सरमा की पहली बर्फबारी। चित्राल, लोअर और अपर में भी वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। पहाड़ों पर बर्फबारी। वादी नीलम के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी हो रही है।